हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप लोग हैं? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। एक बात तो सोशल मीडिया पे बहुत चल रहा है कि लाइक करेगा, कमेंट करेगा तो एंगेजमेंट बढ़ेगा। भाई यार, ये सब चूतिया बना रहा है, ठीक है। कुछ नहीं होगा जब तक आपका वीडियो कोई देखेगा नहीं, आपको लाइक नहीं करेगा, तब तक कुछ भी बढ़ने वाला नहीं है। इन लोगों की बातें में मत आओ आप, बस यही मैं बोलूँगा। नहीं तो आगे आपकी मर्ज़ी।